टू माय चैनल गाइस। तो गाइस हम लोग जा रहे हैं अभी गुएमारी, आप लोग देखिएगा वहाँ पे कैसा है वाटरफॉल। तो गाइस हम लोग देख सकते हैं हम लोग कितने लोग हैं तो जा रहे थे, बट कुछ गाड़ी में प्रॉब्लम आ गया तो यहाँ रुके हैं। तो गाइस देख सकते हैं हम लोग का शूट खत्म हो गया। फाइनल गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं गुएमारी झरना जो वाटरफॉल है। अभी दिखाएंगे, अभी नीचे जा रहे हैं गाइस। तो देख सकते हैं इधर से हमको नीचे जाना है। तो देख सकते हैं तो कितने लोग हैं, आपको नहीं दिख रहा होगा कैमरे में। इधर हम लोग पलटन है, बहुत लोग हैं। हम लोग आके चलते हैं। तो आज देख सकते हैं लोग कितना मौज कर रहे हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कितना मौज मस्ती कर रहे हैं गाइस। हम लोग पहुँच चुके हैं झरना में। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं। देख सकते हैं कितना भीड़ है यहाँ पर। तो गाइस वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। अगर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।